मंकी आइलैंड में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है। मंकी गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं बचे। मंकी गवर्नमेंट बोलती है इजी, बस और लीव्स प्रिंट कर दो। प्रिंटर गोज ब्रर। अब मंकीज के पास बहुत सारे लीव्स हैं। मंकीज को लगता है वो रिच हो गए। मंकीज हाउस खरीदते हैं, कार खरीदते हैं और ढेर सारे बनानास खरीदते हैं। लेकिन बनाना फार्मर्स बोलते हैं मैंने ज्यादा बनानास नहीं उगाए, बस उतने ही बनानास हैं जितने पिछले साल थे। लेकिन अब बहुत ज्यादा मंकीज उन्हें खरीद सकते हैं। मंकी डिमांड के साथ चलने के लिए मुझे बनाना की प्राइस बढ़ानी पड़ेगी। एक बनाना बराबर 5 लीव्स, फिर 10, फिर 100, फिर 1000 लीव्स फॉर 1 बनाना। अब लीव्स बेकार हो चुके हैं। लीव्स अब रेयर नहीं रहे। मंकीज के पास लीव्स तो हैं लेकिन वो कुछ खरीद नहीं सकते। इसे हाइपर इन्फ्लेशन कहा जाता है। बहुत ज्यादा लीव्स लेकिन चीजें कम। मंकी आइलैंड आग में चला जाता है। मंकी एंग्री। मंकी बनाना अफोर्ड नहीं कर पाता तो मंकी स्टोर्स लूटने लगता है। प्रिंटर रुक जाता है लेकिन डैमेज पहले ही हो चुका होता है। स्टोरी की मॉरल, रियल वेल्थ मतलब ज्यादा बनानास ना कि ज्यादा लीव्स। बनानास प्रिंट नहीं कर सकते, वैल्यू प्रिंट नहीं कर सकते।